ट्रक ट्रैप होता है ना वो चला रहे हैं, तो देखते जाएं हमारी ड्राइविंग कैसी है। ठीक है ना यार, बड़ा मज़ा आ रहा है। यानी ये गाड़ी से थोड़ा सा अलग है, गाड़ी तो यानी एक छोटे लेवल की है ना, तो ये ट्रक टाइप का है। बस एंजॉय कर रहे हैं, ड्राइविंग एंजॉय कर रहे हैं। बस अभी जो है ना सुबह का टाइम था, सामान लाया है, तो अभी जो है ना सामान रख के घर जा रहा हूँ। ये जो है ना मसला ये है कि जो गिर जाता है वो है नहीं है ना कवर करने वाला इसे, इसलिए तो ठीक है, हमें दुआओं में याद रखिएगा क्योंकि इसको बड़ा ध्यान से चलाना होता है। ओके, लव यू।